चैनल में वापस स्वागत है। ये गेम है रेसिंग होती है और मुझे मिलती है फॉर्मूला कार। और यहाँ पे स्टार्ट रेस सेलेक्ट, ये फ्री मोड ट्रैक 1 सेलेक्ट। हम एक ही रेस करेंगे दोस्तों, केवल एक रेस। तो ये ऐड आ चुका है, ये ऐड है तो दिस इज ऐड। ये ऐड को स्किप करते हैं। तो ये देखते हैं ऐड हो गया है, सेलेक्ट करते हैं एंड ये करते हैं आप चेक पॉइंट, देन ये सर्किट लेफ्ट पाउंड से करते हैं तो इजी। चलिए तो इसको स्टार्ट करते हैं। फॉर्मूला 1 रेसिंग 2020। तो ये देखिए मनी बैंक गेम है, तो कभी खेलूंगा चैनल पे अगर आप मुझे यार इसके पास तो इसको सीखते हैं। फॉर्मूला हमारे पास की स्टार्ट रेस 3 2 1 4। मैक्सिमम स्पीड है 420 किलोमीटर बराबर। एंड आज यहाँ पे तो अरे ये आवाजें आती रहती है दोस्तों। अरे आवाज एक और चेक पॉइंट आई है। यहाँ पे मैप पे देख लीजिए, मैं ग्रीन हूँ, मैं बहुत ज़्यादा आगे आ चुका हूँ एंड वो बहुत पीछे अब उसका फाइनल लैप हुआ है। मैं तो कितना आगे आ चुका हूँ। फाइनल लैप कंप्लीट होने वाला है। करते हैं यहीं पे। तो चलिएगा आज की वीडियो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट के वीडियो जाकर लाइक कीजिएगा। लाइक का है मैं केवल 10 लाइक्स, तो सभी लोग जाके लाइक कर के कंप्लीट कर दीजिए। एंड जो भी चैनल वीडियो है चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिएगा आज के वीडियो में इतना ही, बाय।